आज फाइनली हम लोग जाने वाले हैं कूलर एक फ्रिज लेने, अपने लिए नहीं चाचा के लिए। तो बात कुछ ऐसी है कि ज्यादा गर्मी होने की वजह से इन सभी के हाल खराब हुए पड़े हैं, इसलिए शाम को अपने पापा और चाचा के साथ मैं आ जाता हूँ कूलर की शॉप पर। जो ये भाई एक से एक वैरायटी के हमें कूलर दिखाते हैं, पर हमें इस दुकान पर एक भी कूलर पसंद न होने की वजह से हम लोग पहुँच जाते हैं दूसरी दुकान पर। और यहाँ आकर मेरे पापा को एक कूलर पसंद आता तो है, पर वो कूलर मुझे और मेरे चाचा को पसंद नहीं आता। फाइनली 2-3 दुकान पर देखने के बाद हम लोगों को एक कूलर और फ्रिज पसंद आ जाता है। कूलर और फ्रिज डिसाइड करने के बाद हम लोग पहुंच जाते हैं फाइनेंस कराने। फाइनेंस तो हो गया, पर हम लोग कल आएंगे अब कूलर और फ्रिज लेने के लिए।